Good evening, dear students. Yesterday we have discussed some of the things about equipotential surfaces. Okay. I'll be taking you ahead with the properties of equipotential surfaces. But before that, a small relationship between electric field intensity and electric potential. Relation between electric field intensity and electric potential. Okay. How it can be derived? Okay. You just concentrate in line integral of electric field. Okay. As we know, line integral of electric field intensity. Electric field intensity between any two points. Any two points in electric field. Electric field. It can be written as integration E dot dl. Okay. A to B. Okay. Suppose this is the thing. This is point A. This is point B. At this particular point, the potential is VA. At this particular point, the potential is VB. Okay. Let electric line of force is going like this, progressing this way. Okay. Electric line of force, as it is progressing this way, what is happening to potential basically? Okay. In the direction of electric field intensity. Okay. Simply, you can think it like this. एक लाइन इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स जो होता है ओके वो पॉजिटिव टू नेगेटिव जाता है, पॉजिटिव टू नेगेटिव है ना. और पॉजिटिव टू नेगेटिव अगर ये जा रहा है इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स, ठीक है, तो पॉजिटिव के पास पॉजिटिव पोटेंशियल होगा, यहां पॉजिटिव पोटेंशियल कम हो जाएगा, नेगेटिव डिस्टेंस ज्यादा है तो कम होगा, पॉजिटिव प्रिडोमिनेट करेगा. जैसे जैसे दूर जाऊंगा पॉजिटिव कम होता जाएगा, नेगेटिव का प्रिडोमिनेशन आ जाएगा, है ना. मतलब एज द इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स इज प्रोग्रेसिंग द पोटेंशियल इज गेटिंग फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव. मतलब अलोंग अ लाइन द पोटेंशियल इज रिड्यूसिंग, अलोंग अ लाइन इलेक्ट्रिक लाइन ओके along a line the electric potential reduces. Okay. Now why I told you this particular thing you will come to know. Now E dot dl line integral is equal to kitna tha, vb minus va. Matlab potential difference between point A and B. Okay, let this A and B is are at a very small distance dl. Okay, तो यहाँ पे मैं integration को consider नहीं करता हूँ. dl directly E dot dl से काम चला देते हैं. E dl cos of theta is equal to vb minus va as it is going ahead. Okay, the potential difference is decreasing. मतलब पोटेंशियल बी इज लेस देन ए. ओके, मतलब ए इज बिगर, तो ए इज बिगर तो यहां पे ये माइनस डी वी बन जाएगा पोटेंशियल डिफरेंस. ओके, फॉर मैक्सिमम वैल्यू ऑफ कॉस थीटा, फॉर मैक्सिमम वैल्यू ऑफ कॉस थीटा equal to 1. Okay, we are getting E dl is equal to minus dv, and
E is equal to minus dv by dl. मतलब variation of potential with length. Variation of potential with length gives us electric field. अगर हमारे पास एक ऐसा region है जहां पे potential constant है, जहां पे पोटेंशियल कांस्टेंट है, ओके, इन दैट रीजन ई का वैल्यू कितना होगा? जीरो. ओके, नाउ इफ वी इज इक्वल टू कांस्टेंट, ओके, इक्विपोटेंशियल रीजन, वी इज इक्वल टू कांस्टेंट, इक्विपोटेंशियल रीजन वॉल्यूम, व्हाटएवर यू से, रीजन वॉल्यूम सरफेस लाइन वट एवर, ओके, वी कॉन्स्टेंट, वी कॉन्स्टेंट डी बाई डी एल ऑफ अ कॉन्स्टेंट, ओके, दैट इज इक्वल टू जीरो. देयर फोर ई इज इक्वल टू जीरो. इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इन दैट रीजन विल बी इक्वल टू जीरो. मीन इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, ओके, विल बी देयर, इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी देयर wherever the potential will be varying with separation. Matlab, in a region, electric field will exist only if there is a variation of potential. Okay? In a region, electric field will exist only if there will be variation of potential in the region. Hope this is clear. This all, okay, is from this particular thing only. ठीक है, तो यहां से हमें क्या क्या पता चला. First thing, potential decreases as the electric line progresses. और उसके बाद इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करता है वहीं पे जहाँ पे पोटेंशियल वेरिएट करेगा, पोटेंशियल की वैल्यू चेंज करेगी. ठीक है, इक्विपोटेंशियल वॉल्यूम के अंदर, इक्विपोटेंशियल रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो होगा. ठीक है, ओके, नाउ अब इक्विपोटेंशियल सरफेस के प्रॉपर्टीज की बात करते हैं. प्रॉपर्टीज ऑफ इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस, properties of equipotential surfaces. Properties of equipotential surfaces. देखो, very first property is number one. Suppose we are having this equipotential surface. Okay, this is point A, this is point B, here potential is VA, here potential is VB. What I said, equipotential surface, this is an equipotential surface, okay. As this surface is equipotential surface, VA is equal to VB. Now what I have done, okay, I have taken a positive charge, test charge or whatever, from A to B. ठीक है, okay. Now work done in moving a charge or test charge if you take, no problem. ठीक है, work done in moving a charge from A to B. Work done in moving. A charge from A to B. Okay, from A to B.
वर्क डन कैसे आएगा? दैट विल बी वर्क डन फ्रॉम ए टू बी इन मूविंग अ चार्ज, ठीक है, इज इक्वल टू पोटेंशियल डिफरेंस वी बी माइनस वी ए. ओके, वर्क डन ए टू बी इज इक्वल टू चार्ज इन टू वी बी माइनस वी ए, ठीक है. एज बोथ द पॉइंट्स ऑन, बोथ द पॉइंट्स आर ऑन इक्विपोटेंशियल सरफेस, इक्विपोटेंशियल सरफेस, देयरफॉर क्या होगा, वी ए इज इक्वल टू वी बी, इफ वी ए इज इक्वल टू वी बी देन दिस इक्वेशन, ओके, देन वर्क डन फ्रॉम ए टू बी इज इक्वल टू जीरो. मतलब क्या पता चला यहां से, वर्क डन इन मूविंग अ चार्ज बिटवीन एनी टू पॉइंट्स लाइंग ऑन द इक्विपोटेंशियल सरफेस इज इक्वल टू जीरो. वर्क डन इन मूविंग अ चार्ज बिटवीन एनी टू पॉइंट्स, बिटवीन एनी टू पॉइंट्स, टू पॉइंट्स ऑन इक्विपोटेंशियल सरफेस, बिटवीन एनी टू पॉइंट्स ऑन इक्विपोटेंशियल सरफेस, ओके, इज इक्वल टू जीरो, नो वर्क इज डन, इक्वल टू जीरो. होप दिस इज क्लियर. ओके, नाउ द नेक्स्ट थिंग इज नाउ, अभी हमें जो पता चला कि इफ पॉइंट ए एंड बी, ठीक है ना, आर लाइंग ऑन अ इक्विपोटेंशियल सरफेस, ए बी इज ऑन अ इक्विपोटेंशियल सरफेस, ठीक है, ए एंड दिस इज बी, लेट द सेपरेशन बिटवीन ए बी इज डी एल, ओके, ए बी इज इक्वल टू डी एल, ठीक है. नाउ तो ए बी, ए एंड बी आर ऑन इक्विपोटेंशियल सरफेस, इक्विपोटेंशियल सरफेस, या आप ये कह दो कि दिस सरफेस इज अ इक्विपोटेंशियल सरफेस, ठीक, वन एंड ऑल सेम थिंग. अब अगर पोटेंशियल एग्जिस्ट कर रहा है यहां पे, इलेक्ट्रिक फील्ड भी होगी, है ना, मान लिया इलेक्ट्रिक फील्ड इज लाइक दिस, ओके, फाइन. नाउ दिस इज योर ई इलेक्ट्रिक फील्ड, ओके, नाउ लेट अ चार्ज इज टेकन फ्रॉम ए टू बी, ओके, मूविंग इट बाय डी एल, मूविंग इट बाय डी एल, ओके, नाउ वर्क डन विल बी इक्वल टू चार्ज इज क्यू टेकन फ्रॉम ए टू बी मूविंग इट बाय डी एल, ओके, तो वर्क डन क्यू वी बी इन टू वी ए, ए एंड बी, वी ए एंड वी बी बोथ आर सेम, ओके, बोथ आर सेम, तो वर्क डन इज जीरो. ऑलरेडी हमने प्रूव भी कर लिया. अब वर्क डन जो है दैट ऑल्सो इज रिटन एज वर्क डन फ्रॉम ए टू बी, ओके, इन मूविंग अ चार्ज, ओके, फाइन, दैट ऑल्सो इज रिटन एज, नहीं टेस्ट चार्ज नहीं आएगा यहाँ पे, ठीक, वर्क डन इन मूविंग द चार्ज फ्रॉम ई डॉट डी एल, ओके, ई डॉट डी एल, वर्क डन इन मूविंग, इन मूविंग अ चार्ज, टेस्ट चार्ज, ठीक, ई डॉट डी एल, ए
टू बी. ओके डी एल वेरी मच स्मॉल, तो वर्क डन. ए टू बी इज इक्वल टू हो जाएगा क्यू नॉट ई डी एल कॉस ऑफ थीटा. डी एल, डी एल इज द सेपरेशन, दिस डी एल ए टू बी, दिस इज लाइक दिस. नाउ दिस इज योर डी एल, डी एल वैक्टर, दिस इज योर ई वैक्टर, द एंगल बिटवीन, स्मॉलर एंगल बिटवीन बोथ इज थीटा, ई एंड डी एल वैक्टर. तो ये दिस इज योर थीटा. ओके तो वर्क डन ए टू बी इज इक्वल टू, ये बाय क्यू नॉट ले आए, ई डी एल कॉस थीटा, एज वर्क डन ए टू बी इज इक्वल टू जीरो, तो ई डी एल कॉस ऑफ थीटा इज इक्वल टू जीरो. ठीक है, अब क्या ई जीरो है इस रीजन में? हमने कहा इलेक्ट्रिक फील्ड इज एग्जिस्टिंग, ठीक, इलेक्ट्रिक फील्ड नॉट जीरो, ई नॉट इक्वल टू जीरो. क्या डी एल जीरो है? ए टू बी, ए एंड बी बोथ आर डिफरेंट पॉइंट्स, तो डी एल कांट बी जीरो, डी एल कांट बी जीरो. ओके द थर्ड रिमेनिंग टर्म क्या होना चाहिए? कॉस थीटा शुड बी इक्वल टू जीरो, देयरफॉर कॉस थीटा शुड बी इक्वल टू जीरो. कॉस थीटा इज इक्वल टू जीरो मीन थीटा इज इक्वल टू 90 डिग्री. थीटा इज इक्वल टू 90 डिग्री. This theta is equal to 90 degree. When this theta will be equal to 90 degree, तो electric line of force जो यहाँ से चला जा रहा है, ये इस equipotential surface को perpendicularly cross करेगा या नहीं? ठीक है? तो in case of equipotential surfaces, what we have got now? कि electric lines of force, they always cross the equipotential surface perpendicularly. Okay? Therefore, we can say that electric lines of force, electric lines of force are always, always perpendicular, always perpendicular, always perpendicular to equipotential surface, equipotential surface. ये application में भी आप देख सकते हो. कल आपने positive charge का equipotential surface बनाया था, positive charge का. कैसा था? It was spherical. अब जरा concentrate करो कि इस positive charge की electric lines of force जो हैं वो कैसी हैं. इसके अगर electric lines of force के ऊपर concentrate करें, they are like this. तो equipotential surface को किस तरह से cross कर रही हैं? परपेंडिकुलरली क्रॉस कर रही है, नहीं है ना? तो वही चीज मैंने यहां पे आपको प्रूव करके दी है कि इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स दे ऑलवेज क्रॉस द इक्विपोटेंशियल सरफेस परपेंडिकुलरली. इट्स ओके. नाउ इसको अगर उल्टे तरीके से हम देखें, ठीक है ना, कि सपोज करो मेरे पास ये एक इक्विपोटेंशियल सरफेस है. ओके इसके किसी भी पॉइंट के ऊपर मैंने नॉर्मल ड्रॉ कर दिया, ठीक. अभी हमने प्रूव किया कि इक्विपोटेंशियल सरफेसेस को ये परपेंडिकुलरली नॉर्मली क्रॉस करती हैं, है ना? ये मैंने कहा इक्विपोटेंशियल सरफेस, इक्विपोटेंशियल सरफेस, इक्विपोटेंशियल सरफेस के ऊपर मैंने एक नॉर्मल ड्रॉ कर दिया परपेंडिकुलर टू द सरफेस. ओके कर दिया. इस पॉइंट के ऊपर ये नॉर्मल जो बना है, अगर यहां से इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स पास करे तो वो भी इसी तरह से पास करेगी, है ना? और इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स के किसी भी पॉइंट के ऊपर जब हम टेंजेंट ड्रॉ कर रहे हैं, क्या देता है वो? डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, है ना? तो इक्विपोटेंशियल सर्फेसिस के केस में क्या बन गया? हाँ, अगर किसी भी पॉइंट के ऊपर, वो पॉइंट कहां पे है? इक्विपोटेंशियल सरफेस के ऊपर अगर नॉर्मल ड्रॉ कर दिया जाए, तो वो नॉर्मल मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का डायरेक्शन देगा. नॉर्मल ड्रॉन एट एनी पॉइंट, नॉर्मल ड्रॉन
at any point on equipotential surface. Equipotential surface, okay, provides the direction of electric field intensity at that point, मतलब उस पॉइंट के ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का डायरेक्शन देगा वो नॉर्मल, ठीक है, ओके. नाउ थर्ड पॉइंट इज इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस दे नेवर इंटरसेक्ट. इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस नेवर इंटरसेक्ट ईच अदर, ओके. नाउ व्हाट्स द रीजन बिहाइंड. सपोज दिस इज योर इक्विपोटेंशियल सर्फेस वन, ओके, एंड दिस इज योर इक्विपोटेंशियल सर्फेस टू, ओके. नाउ इक्विपोटेंशियल सर्फेस नंबर वन जो है, ओके, एट द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन फर्स्ट सर्फेस के कॉरस्पॉन्डिंगली मैंने नॉर्मल बनाया. फर्स्ट सर्फेस का नॉर्मल विल बी लाइक दिस, नॉर्मल विल बी लाइक दिस. और अभी हमने क्या कहा है कि नॉर्मल ड्रॉन एट एनी पॉइंट डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी देता है ना. तो इक्विपोटेंशियल सर्फेस का फर्स्ट के कॉरस्पॉन्डिंगली नॉर्मल आ गया, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का एक डायरेक्शन मिल गया एट द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. नाउ सेकेंड इक्विपोटेंशियल सर्फेस के कॉरस्पॉन्डिंगली आई एम गेटिंग दिस ई टू, ओके. मीन एट द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन वी विल बी हैविंग टू डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटीज एट अ सिंगल पॉइंट, ओके, एंड दिस इज नॉट पॉसिबल इन रियलिटी. We can't have, in reality, we can't have two directions at single point. ठीक है, तो अगर दो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटीज के डायरेक्शन नहीं हो सकते, इट मीन्स इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस भी इंटरसेक्ट नहीं कर सकती, ओके. देयरफॉर इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस नेवर इंटरसेक्ट, ओके. नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज इन स्ट्रॉन्ग फील्ड इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस आर नियरर और क्लोजर, एंड इन वीक इलेक्ट्रिक फील्ड दे आर फार कंपैरेटिवली. कैसे? ई इज इक्वल टू माइनस डीवी बाय डी आर, ओके. इफ द सेपरेशन बिटवीन इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस इज लेसर, ओके, लेसर लाइक दिस, ओके, ये सारी इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस हैं, फाइन, 1, 2, 3, 4, ठीक. नाउ सेपरेशन लेसर, डिनोमिनेटर इज स्मॉल, इसका मतलब ई विल बी मोर, ओके, ई वन. सेकंड केस, इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस आर फार. इन दिस सिचुएशन ओवर हियर the separation between the field line equipotential surfaces is more, so e smaller, okay. Now yahan pe kya answer milega aapko, e2 jo hai, kyunki dr bigger hai, bigger denominator smaller electric field, okay, and yahan pe सेपरेशन बिटवीन इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस इज लेसर, इस कारण से इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी स्ट्रॉन्गर. मीन ई वन
okay, greater than E2. Why? Because separation in case of E1, separation between equipotential surfaces in case of E1 is lesser, and in this situation that is more. इस रिलेशन से आप लोग इस इंफॉर्मेशन को देख सकते हो. ओके, ये जितने भी रूल्स हैं ये हमें इलेक्ट्रिक लाइन्स ऑफ फोर्स प्लॉट करने में, जो मैंने कल आपको असाइनमेंट में दिया था, प्लॉट करने में भी हेल्प करते हैं. ओके, जैसे कि उनमें से एक केस था कि इन अ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, ओके, हाउ द इक्विपोटेंशियल सर्फेसिस विल एग्जिस्ट. यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड मतलब इक्वी स्पेस्ड पैरेलल लाइंस, दे रिप्रेजेंट यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड. नाउ नॉर्मल टू इट अगर आप ड्रॉ कर रहे हो, नॉर्मल टू इट विल बी लाइक दिस, है ना. इस पूरे रीजन में अगर एक्सटेंडेड की बात करो तो इट विल बी लाइक दिस, ऐसे होगा. प्लेन, ओके, द सरफेस, द इक्विपोटेंशियल सरफेस कॉरस्पॉन्डिंगली विल बी अ प्लेन सरफेस, ओके, लाइक दिस. ठीक, यहां पे प्लेन बना दो एक और. फाइन, दीज ऑल प्लेन्स विल बी पैरेलल टू ईच अदर. ओके, इस तरह से यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर जो तुम्हारा इक्विपोटेंशियल सरफेस होंगी, दे विल बी प्लेन पैरेलल टू ईच अदर. ओके, कल एक सिचुएशन था ये. फाइन, उसके बाद हमने एक सिचुएशन दिया था कि अपना शीट ऑफ थिन शीट ऑफ चार्ज. ओके, थिन शीट ऑफ चार्ज में दो सिचुएशंस बनती हैं, लाइक थिन शीट ऑफ चार्ज, थिन शीट ऑफ चार्ज. फर्स्ट सिचुएशन कॉरस्पॉन्ड टू इनफाइनाइटली एक्सटेंडेड, इनफाइनाइटली एक्सटेंडेड शीट, एक्सटेंडेड शीट. तो व्हेन वी हैव इनफाइनाइटली एक्सटेंडेड शीट, ओके, तो ये हमारा शीट हुआ इनफाइनाइटली एक्सटेंडेड. इसकी जो पॉजिटिवली चार्ज, मान लेते हैं इसकी जो इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स होंगी, हाउ दे विल बी, दे विल बी पैरेलल इक्विस्पेस्ड. ओके, पैरेलल इक्विस्पेस्ड मतलब यूनिफॉर्म. ओके, इनफाइनाइटली एक्सटेंडेड शीट होता है वो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड बनाता है, यूनिफॉर्म. ओके, अगर इसके इक्विपोटेंशियल सर्फेसिस आप बनाओ, दे विल बी प्लेन्स पैरेलल टू द शीट, प्लेन्स पैरेलल टू द शीट, लाइक दिस. ओके, क्योंकि लाइंस के परपेंडिकुलर ना, इक्विपोटेंशियल सर्फेस, ओके, इक्विपोटेंशियल सर्फेसिस आर ऑलवेज परपेंडिकुलर टू इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स. ये टूल यूज करो यहां पे. उसके बाद इक्विपोटेंशियल सर्फेसिस जो है उनके बीच का जो सेपरेशन होगा वो फील्ड की स्ट्रेंथ के ऊपर डिपेंड करेगा. E इज इक्वल टू डी वी बाई डी आर. ये हुई आपकी इनफाइनाइटली एक्सटेंडेड शीट. अगर फाइनाइट साइज शीट हो, फाइनाइट साइज शीट, शीट ऑफ चार्ज, फाइनाइट साइज शीट ऑफ चार्ज में सिचुएशन थोड़ा डिफर करती है. वो कैसे? उसकी इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स बीच में नियर टू, ओके, दे विल बी पैरेलल, ओके, नियर द सेंटर ऑफ द शीट. एज विल बी गोइंग अवे फ्रॉम सेंटर, ओके, दे विल, यू नो, स्टार्ट, ओके, गोइंग लाइक दिस आउटवर्ड, लाइक दिस, लाइक दिस बेटा, लाइक दिस. यहां से there will be like this. Okay?
लाइक दिस. अब इसमें अगर आप सिमिलरली इधर दिस साइड ऑल्सो सिमिलरली ऐसे ही होगा, ऐसे ही ठीक है. नियर टू सेंटर दे विल बी पैरेलल यूनिफॉर्म फील्ड, ओके, एंड अवे फ्रॉम सेंटर द फील्ड फील्ड विल बी नॉन यूनिफॉर्म एंड लाइन्स विल बी गोइंग अवे. यहाँ पे अगर आप सेंटर की बात करो, ये सेंटर जहाँ पे पैरेलल हैं वहाँ पे इट विल बी लाइक दिस, प्लेन होगी. और उसके बाद आप इसको हल्का हल्का घुमाते जाओ लाइक दिस, ठीक है, दे विल बी लाइक दिस. ये होगी आपकी इक्विपोटेंशियल सरफेस, इक्विपोटेंशियल सरफेस, ओके. कल एक सिचुएशन था, फाइन. यहाँ पे ध्यान रखना है जो शीट है आपकी वो पॉजिटिव है, ओके, पॉजिटिव है, लाइंस आर गोइंग आउट, है ना, ये मार्क किया हुआ है पॉजिटिव और फाइनाइट शीट, ये इनफाइनाइट है, फाइन. अब आते हैं डबल चार्ज सिस्टम. डबल चार्ज सिस्टम में हमने टू केसेस दिए थे आपको. वन वाज क्यू वन प्लस क्यू टू इज इक्वल टू जीरो. ये सिस्टम क्या है, क्यू वन इज इक्वल टू माइनस क्यू टू, मीन इक्वल एंड ऑपोजिट चार्जेस, इक्वल एंड ऑपोजिट चार्जेस, ओके. इक्वल एंड ऑपोजिट चार्जेस किस केस में होते हैं, डाइपोल में. चलो इसकी जो इक्विपोटेंशियल सर्फेसिस हैं वो कैसी होंगी, वो देखो, पॉजिटिव नेगेटिव. चलो अब ध्यान थोड़ा सा देखो कैसे टर्मोलॉजी यूज करूंगा, उसके हिसाब से चलते हैं. व्हाट आई हैव डन, मैंने यहां पे क्या किया बेसिकली सिचुएशन में, मैंने यहां पे ठीक है आर डिस्टेंस यहां पे ठीक एक पॉइंट मार्क कर लिया, और सिमिलर डिस्टेंस इस साइड पे, ठीक है. दिस इज पॉइंट से वन, दिस इज से पॉइंट टू. दोनों पे वैल्यू ऑफ पोटेंशियल चेक करते हैं. नाउ पहले पोटेंशियल एट वन, पॉजिटिव के कारण यहां पे ये वाला डिस्टेंस और ये वाला डिस्टेंस सेम, तो पॉजिटिव के कारण यहां पे भी और यहां पे भी दोनों वैल्यूज सेम होंगी, ओके. वी पॉजिटिव, वी पॉजिटिव के कारण, वी पॉजिटिव के कारण दोनों जगह सेम, ठीक है. नाउ नेगेटिव के कारण यहां पे सेपरेशन लेस है, तो पोटेंशियल नेगेटिव पोटेंशियल विल बी हैविंग बिगर वैल्यू हियर, नेगेटिव पोटेंशियल विल बी हैविंग बिगर वैल्यू माइनस, हम लेते हैं यहां पे नेगेटिव पोटेंशियल ये लो वी, बिगर वैल्यू ऑफ नेगेटिव पोटेंशियल. यहां पे सेपरेशन ज्यादा हो गई तो नेगेटिव पोटेंशियल यहां पे स्मॉल होगा, ठीक है, ओके. अब इसके ऊपर पोटेंशियल ज्यादा या इसके ऊपर ज्यादा, सब्ट्रैक्टिंग टर्म मोर, सब्ट्रैक्टिंग टर्म मोर, तो यहां पे ओवरऑल वैल्यू ऑफ पोटेंशियल विल बी लेसर, और यहां पे ओवरऑल, यहां पे नेगेटिव टर्म स्मॉल है तो यहां पे ओवरऑल पोटेंशियल विल बी कंपैरेटिवली ग्रेटर. तो मतलब पॉइंट वन एंड पॉइंट टू जो मैंने मार्क किए उन दोनों पे पोटेंशियल बराबर नहीं है, पोटेंशियल टू वाला जो है वो कम है और पोटेंशियल वन का जो है वो कंपैरेटिवली ज्यादा है. अब मुझे टू वाले पोटेंशियल को वन के बराबर करना है, ठीक. जब टू वाले पोटेंशियल को वन के बराबर करना है तो मुझे इसको बढ़ाना पड़ेगा, इसको पॉजिटिव बनाना पड़ेगा, पॉजिटिव टर्म को थोड़ा बिग करना पड़ेगा, है ना. पॉजिटिव टर्म को अगर बिग करना है तो मैं इसके नजदीक आऊंगा, है ना. जब ये पॉइंट को मैं इसके पास लेके आऊंगा तो ये पॉजिटिव के कारण सेपरेशन कम हो गया तो पोटेंशियल बढ़ता जाएगा. एक टाइम आएगा क्लोज लेके आऊंगा कि पोटेंशियल इस पॉइंट के ऊपर, ये सेकेंड पॉइंट जब यहां शिफ्ट हो जाएगा, एक पर्टिकुलर सेपरेशन पे पॉजिटिव पोटेंशियल इतना हो जाएगा, इतना बढ़ जाएगा, ओके, कि वो इसके बराबर उसका पोटेंशियल कर देगा. मतलब अगर मैं सेम पोटेंशियल वाले पॉइंट्स की बात करूं, अगर मैं आउटर साइड पे देख रहा हूं तो ज्यादा सेपरेशन पे मुझे वो मिलेगा, और अगर मैं अंदर वाली साइड देख रहा हूं तो कम सेपरेशन के ऊपर मुझे सेम पोटेंशियल वाले पॉइंट मिलेंगे. मतलब यहां पे जो इक्विपोटेंशियल सरफेस बनेगी दैट विल बी लाइक दिस, लाइक दिस, ओके. एंड नियर टू चार्ज दैट विल बी कंप्लीट स्फीयर, कल बात की थी, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज के पास तो पॉजिटिव चार्ज के बेसिक नेचर का प्रेडोमिनेशन होगा ना, तो दे विल बी स्फेरिकल. उसके बाद ये एग शेप बन जाएंगी,
इस तरह से कि जो अंदर वाली साइड्स हैं, अंदर वाली साइड दे विल बी नियरर और आउटर वाली साइड के ऊपर दे विल बी क्वाइट फार, लाइक दिस, लाइक दिस। ओके, सिमिलरली अगर आप बात करो, सिमिलरली इधर भी नेगेटिव चार्ज के पास जो होगा नियर टू नेगेटिव चार्ज देल बी स्फेरिकल, नेगेटिव चार्ज वाला इफेक्ट। और जब आप थोड़ा दूर आने लगोगे, अंदर वाली साइड नजदीक और बाहर वाली साइड दूर, इस तरह से। ठीक है, इस तरह से आप लोग करते जाओ। ठीक है, तो ये आप यहां से आप एक्सटेंड करते जाओ इसको बेटा, लाइक दिस। अब ध्यान से देखो, मिडल वाली जो लाइन होगी पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में, उस मिडल वाली लाइन के ऊपर जो पोटेंशियल होगा वो जीरो होगा। और अगर आप उसका नॉर्मल ड्रॉ कर दो तो इक्विपोटेंशियल लाइन होगी, पॉजिटिव चार्ज से और नेगेटिव चार्ज से हर एक पॉइंट का डिस्टेंस बराबर होगा, है ना। मतलब ये वाली जो पोटेंशियल होगी ये जीरो पोटेंशियल वाली लाइन होगी, ये वाली लाइन जो होगी जीरो पोटेंशियल लाइन, जीरो पोटेंशियल वी इज इक्वल टू जीरो वाली लाइन होगी, जीरो पोटेंशियल वाली इक्विपोटेंशियल सरफेस होगी। ओके, एंड ऐसे होगा इसका, लाइक दिस और ये लाइक दिस। अगर आप इसकी इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स बनाओ, ठीक है ना, देल बी परपेंडिकुलर टू दैट। तो होप यू हैव अंडरस्टूड। नाउ अगर दोनों चार्जेस पॉजिटिव हो, दूसरा वाला सिस्टम मैंने एक और सिचुएशन कल आपको दिया था, दैट वाज Q1 माइनस Q2 इज इक्वल टू जीरो, नहीं, Q1 इज इक्वल टू Q2, दोनों चार्जेस पॉजिटिव और दोनों चार्जेस नेगेटिव। ओके, इक्वल चार्जेस सिमिलर इन पोलैरिटी, इक्वल चार्जेस विथ सेम पोलैरिटी, विथ सेम पोलैरिटी। ओके, तो इक्वल चार्जेस विथ सेम पोलैरिटी किस तरह से रिस्पॉन्ड करेंगे वो देखते हैं। ठीक है बेटा, नाउ सपोज दोनों पॉजिटिव हैं, दोनों चार्जेस आर पॉजिटिव। ओके, पॉजिटिव का एग्जांपल ले लेते हैं, दोनों पॉजिटिव, वही सेम वे जिस तरह से पहले डिस्कस किया था डाइपोल के केस में। नाउ ए, ये हमने एक लाइन बना लिया वैसे, ठीक। अब इसके इक्विपोटेंशियल सर्फेसिस बनाते हैं। पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज से सेम डिस्टेंस अंदर और सेम डिस्टेंस बाहर आउटर साइड पे, दो पॉइंट्स मार्क कर लिए, पॉइंट नंबर वन एंड पॉइंट नंबर टू। अब इसके ऊपर पोटेंशियल वैल्यू चेक करते हैं। इस पॉजिटिव के कारण ये सेपरेशन सेम, तो इस पॉजिटिव के कारण यहां पे जो पोटेंशियल होगा पॉजिटिव पोटेंशियल वो सेम होगा, प्लस वी और प्लस वी। अब इसके कॉन्ट्रीब्यूशन की बात करता हूं, इस पॉजिटिव के कारण यहां पे पॉजिटिव पोटेंशियल ज्यादा होगा क्योंकि सेपरेशन कम है। ओके, पॉजिटिव पोटेंशियल मोर प्लस वी, और यहां पे इस पॉजिटिव इस चार्ज के कारण पॉजिटिव पोटेंशियल की वैल्यू कंपैरेटिवली कम होगी। अब सबसे पहली बात जो मुझे पता चली कि पोटेंशियल एट वन इज स्मॉलर, पोटेंशियल एट टू इज ग्रेटर। अब मेरे पास इक्वी पोटेंशियल बनानी है, मैंने दोनों पॉइंट्स टू एंड वन, क्या बनता है, मैंने क्या कहा यहां पे, यहां पे पोटेंशियल वी वन है, वी वन ठीक है लेस देन वी टू, ठीक, मतलब वी टू बड़ा है, वी टू बड़ा है तो इसको छोटा कर लो, इसके बराबर हो सकता है, वी वन छोटा है इसको बड़ा कर लो क्योंकि दोनों को बराबर करना है ना, तो बिग वाले को स्मॉल कर लो, स्मॉल वाले को बिग कर लो, फाइन। चलो देखते हैं इसको करके, दिस इज योर पोटेंशियल वी वन, वी वन इज लेस देन वी टू। अब मैं इसको क्या करता हूं, इसको कम करते हैं, वी टू बड़ा है ना, इसको कम करते हैं। इसको कम करने के लिए आप ध्यान से देखना, इस पॉजिटिव का इफेक्ट इस पॉइंट पे ज्यादा है या इस पॉजिटिव का इफेक्ट ज्यादा है, ये नियरर है, इसका इफेक्ट विल बी कंपैरेटिवली मोर। अब जब मैं इस सेपरेशन को क्या करूंगा, बढ़ाऊंगा, है ना, इस सेपरेशन को जब बढ़ाऊंगा तो इसका पोटेंशियल जो होगा, इसके कारण जो पोटेंशियल है वो कम होता जाएगा, ठीक है, कम होता जाएगा, तो कम होता जाएगा एक टाइम पे आके, ठीक, इसके पोटेंशियल दोनों बैलेंस कर जाएंगे। मतलब
इक्विपोटेंशियल पॉइंट मुझे अब आर डिस्टेंस पे, इतने डिस्टेंस पे नहीं मिलने वाला, पोटेंशियल इक्वल पोटेंशियल वाला पॉइंट मुझे अब थोड़ा डिस्टेंस पे मिलेगा, मतलब इनसाइड मोर डिस्टेंस, आउटसाइड लेसर डिस्टेंस, ठीक है। नियरर जब चार्ज होंगे, चार्ज के नजदीक में स्फेरिकल होंगी, क्यों? क्योंकि चार्ज का बेसिक नेचर प्रोडोमिनेट करेगा, चार्ज के पास उसी का इफेक्ट रहेगा। जब हम अपना चार्ज से दूर जाएंगे तो अंदर वाली साइड नजदीक होगा, बाहर वाली साइड नजदीक होगा, और अंदर वाली साइड कंपैरेटिवली दूर, लाइक दिस, ओके। अंदर वाली साइड दूर, लाइक दिस, ठीक है। सिमिलरली हियर, ठीक है। और जब आप थोड़ा चार से दूर हो जाएंगे, ठीक है ना, बाहर वाली साइड सेपरेशन कम और अंदर वाली साइड सेपरेशन ज्यादा, ठीक, लाइक दिस, ओके। तो इस तरह से चलते चलते ठीक फाइन, इसके बाद फिर ये जब यहां से इफेक्ट दोनों के मर्ज करने लगेंगे तो देन इट विल बी लाइक दिस, ऐसे बना लो दोनों चार्जेस का इकट्ठा इफेक्ट, ठीक, ओके। तो इस तरह से यू कैन हैव इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस ड्यू टू सिमिलर चार्ज। होप दिस इज क्लियर टू यू। तो रेस्ट ऑल जो पैटर्न्स अभी मैंने एक्सरसाइज में दिए थे वो आप कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।